हाँ तो गाइस, कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप गैदरिंग में बैठे हों, सब खामोश हों और आपके पेट से आवाज़ आए गुड़ गुड़ गुड़। जब हमें भूख लगती है तो हमारा दिमाग हमारे मैदे को कहता है, हाय बड़ी, खाने का वक्त हो चुका है। जब पेट खाली हो तो मैदा सिर्फ हवा और गैस को हिलाता है और निकलती है मशहूर ज़माना आवाज़ गुड़ गुड़ गुड़। ऐसी ही दिलचस्प मालूमात के लिए हमें सब्सक्राइब करें।